दुनिया की सबसे ज्यादा सेटिस्फाइंग वीडियो। नंबर 5, अब यहाँ जब पानी से भरा हुआ गुब्बारा फोड़ा तो ये चीज कितनी औसम लग रही है भाई, मतलब देखते ही जाओ इसको तो क्या आगे क्या होगा। नंबर 4, अब ये देखो कैसे इस रेगिस्तान की रेत इस बंदे के आगे चलने से उसके साथ चलती जा रही है और ये देखने में बहुत ज्यादा सेटिस्फाइंग है। नंबर 3, अब जब अपन इतनी सारी ग्लास की प्लेट्स को हाइड्रोलिक प्रेस में कंप्रेस करते हैं तो ये देखने में कितना गजब लगता है। नंबर 2, ये देखो ये मिट्टी बिल्कुल क्ले की तरह लग रही है, एकदम गुदी गुदी, कितना रिलैक्सिंग है भैया। नंबर 1, अगर आपने मेट्रो के अंदर कभी ध्यान से देखा हो तो मेट्रो के डब्बे कुछ इस तरीके से मुड़ते हुए दिखाई देते हैं और ये इल्यूजन जैसा लगता है।